अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 4 जुलाई वीकेंड में तकरीबन 150 लोग कत्ल हुए हैं अमेरिका में। ठीक है, अब हमारी कंट्रीज़ में और अमेरिका में फ़र्क पता है क्या है कि यहाँ पर ये मुजरिम को पूरी कोशिश करेंगे कि ढूंढें। हमारी कंट्री में क्या होता है कि जब पुलिस को मुजरिम का पता चल जाता है वो मुजरिम से पैसे ले लेती है। सिर्फ इतना डिफरेंस है, वरना बंदे हर जगह पे एक जैसे होते हैं। कानून सख्त होना चाहिए, कानून रिश्वत खाने वाला नहीं होना चाहिए। थैंक यू, शुक्रिया।